الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وذرياته وأهل بيته أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى وقال النبي صلى الله عليه وسلم ألا إن في الجسد لمزغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ولا وهي القلب صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. میرے محترم بزرگوں، میرے بھائیوں، عزیز دوستو، میں نے اس وقت آپ کے سامنے ایک آیت کریمہ اور حدیث پاک کا ایک ٹکڑا میں نے تلاوت کیا ہے، اس کا ترجمہ اور اس سے متعلق چند باتیں عرض کرنے کی کوشش کرتا ہوں. اللہ پاک ایسی بات کہنے کی توفیق دے جو پہلے میرے واسطے مفید ہو اور آپ حضرات کو بھی اس سے فائدہ پہنچے. قرآن و حدیث کی باتیں ہیں، اس سے فائدہ بہرحال ہوتا ہی ہے. میرا آپ کا کلام تو ہے نہیں، اللہ پاک کا اور اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام ہے، جس میں ہمارے واسطے رشد و ہدایت رکھی ہوئی ہے، نور ہدایت رکھا ہوا ہے، نور ایمان رکھا ہوا ہے، قلوب جس سے منور ہوتے ہیں، روح جس سے تازہ ہوتی ہے، دل دماغ جس سے معطر ہوتے ہیں. ایسا کلام اللہ پاک کا اور اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت مرکزی مضمون اس آیت کریمہ میں اور اسی کے مناسب مضمون اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث پاک میں ارشاد فرمایا ہے، جس پر شاید یہ کہہ دیا جائے تو بیجا نہیں ہوگا کہ پوری کائنات جتنی ہے، پوری کائنات مشرق سے مغرب، شمال سے جنوب تک، فرش سے عرش تک جتنے لوگ ہیں، جس میں ان آیت میں، اس آیت میں جو مضمون ہے، اس میں سب کی صلاح و فلاح کا مضمون جو اس آیت کریمہ میں موجود ہے، اگر اس کو سب لے لیتے ہیں تو سارا فساد ختم، اس پر عمل کر لیتے ہیں تو پھر کسی کو کچھ کہنے کی ضرورت ہی نہیں رہ جاتی ہے. اتنا اہم مضمون، اس لیے مضمون ایسا ہے جو صرف قرآن میں نہیں ہے، بلکہ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ فی صحف ابراہیم و موسیٰ، یعنی اگلے انبیاء کے صحائف ہیں اور کتابیں ہیں، اس میں بھی یہ مضمون ہے. وہ ساری امتوں کی ہدایت کا مضمون اس میں، ساری امتیں. اب احکام تو الگ الگ ہوئے ہیں نا، نماز الگ ہے، روزے الگ ہے، سب الگ الگ رہا ہے، لیکن یہ سب میں مشترک ہے. ایسا مضمون ہے کہ ساری امتوں کو نبیوں نے اس کی دعوت دی ہے کہ تم اگر اس کو اختیار کر لوگے تو تمہاری دنیا بھی آباد ہو جائے گی اور تمہاری آخرت بھی آباد ہو جائے گی. ایسا مضمون ہے. وہ مضمون کیا ہے، میں ترجمہ کرتا ہوں، تھوڑا آپ غور سے سنیں.
अल्लाह पाक इरशाद फरमाते हैं, कद अफलहा मन तज़क्का। कद ग्रामर, अरबी ग्रामर जो लोग जानते हैं वो थोड़ा किसी मसले को बहुत ताकीद से बयान करने के लिए, तहकीक से बयान करने के लिए इस्तेमाल होता है। अल्लाह पाक कद लाकर बयान, कद अफलह, वाकई कामयाब हो गया, वाकई कामयाब हो गया, फलाह को पा गया, फलाह को पहुंच गया। मन तज़क्का, जिसने तज़किया किया। तज़किया से मुराद अपने दिल को साफ किया, शिर्क से कुफ्र से साफ किया। ऐसे मासी की जितनी नुहसतें हैं, जो मुनकरात जितने हैं, जिसमें एक तरह की बस ये चलता है, बहुत अच्छा चल रहा है, इसको चलने काफ़ी है, इतनी आवाज़ बहुत हो गई, बहुत ज़ोर से आवाज़ करके क्या करूँ, इतना काफ़ी। तज़किया के माना है पाक करना, साफ करना। ज़कात है, ज़कात को ज़कात इसलिए कहते हैं, इससे माल पाक साफ हो जाता है। इस पर अब कोई आफत मुसीबत नहीं आएगी जो आदमी ज़कात देने का अहतमाम करता है। ऐसे दिल जो है, इसकी भी ज़कात, इसका भी तज़किया, यानी इसको पाक करना, दिल को पाक करना। दिल को, दिल में क्या गंदगी होती है भाई, कपड़े पर तो मैल कुचेल होता है, साबुन से साफ करते हैं, और चीज़ें जैसे चटाई है इसको मशीन फिरा कर इसमें से गर्द गुबार निकालते हैं। अंदर क्या खामी है, ख़राबी है, अंदर खामी ख़राबी, जैसे जिस्मानी एतबार से दिल में कमी आती है ना, रगें ब्लॉक हो जाती है, हार्ट फेल हो जाता है, तो डॉक्टर भी कहते हैं कि भाई असल क्या है, इसमें दिल है, ये ठीक करो इसको, तुम्हारे हार्ट में इतना नुकसान है, इतना कम चल रहा है, ब्लड सर्कुलेशन जितना चाहिए वैसे नहीं हो रहा है। तो जिस्मानी डॉक्टर जितने हैं, इनकी नज़र भी तज़किया कल्ब पर है, उनका तज़किया ज़ाहिर मादी एतबार से, और हमारा तज़किया जो है वो बातिनी एतबार से, यानी इसमें जितने बुरे अखलाक रखे हुए हैं, जैसे शिर्क व कुफ्र तो बहुत बड़ा गुनाह है, बहुत बड़ी बुराई है, इसकी ज़ुल्मत तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन दूसरे मासी, हसद है, बुग्ज है, अदावत है, कीना कपट है, शहवत परस्ती है, ये सब जो अंदर गंदगियाँ रखी हुई है, अल्लाह पाक फरमाते हैं कि जिसने अपने दिल को इन गंदगियों से साफ़ किया, वो कामयाब हो गए, वाकई कामयाब हो गए। इस दुनिया में भी कामयाब है, और आखिरत की कामयाबी तो कहीं गई ही नहीं है। दिल सुधर गया जिस आदमी का, वो वाकई कामयाब हो गया। तज़क्का, कद अफलह मन तज़क्का वज़कर इस्मा रब्बिही फ़सल्ला। और फिर अल्लाह पाक का ज़िक्र किया, ज़िक्र में सारी इबादत और जितनी तिलावत और दुआएं सब आ जाएगा। वज़कर इस्मा रब्बिही फ़सल्ला, और इसके बाद नमाज पढ़ी। इससे इतनी बात और मालूम हो गई कि पहले अल्लाह पाक ने तज़किया को बयान किया, और फिर ज़िक्र और नमाज इसके बाद बयान की। मालूम कि दिल की सफाई के बाद आदमी को ज़िक्र की तौफीक भी हो जाती है और नमाज़ों की तौफीक भी हो जाती है, तरतीब है ना, वज़कर इस्मा रब्बिही फ़सल्ला। लेकिन अल्लाह को मुझसे और आपसे एक शिकायत है, आगे शिकायत है तो कामयाबी इसमें, लेकिन करने वाले कितने। अल्लाह पाक फरमाते हैं, बल तो फिरून अल हयात दुनिया, लेकिन तुम लोग क्या करते हो, दुनियावी ज़िंदगी को तरजीह देते हो आखिरत पर। बल तो फिरून अल हयात दुनिया, यानी दुनिया ही तुम्हारे पेश नज़र रहती है, बस इस मशीन को ठीक करने की फ़िक्र कोई नहीं करता, बस दुनिया मिल जाए, पैसा मिल जाए, रुपया मिल जाए, ओहदा मिल जाए, कहीं से मिल जाए, कैसे मिल जाए, कहीं से मिल जाए और कैसे मिल जाए,
सब का हिसाब किताब यही रहता है कि 100 के 200, 200 के हज़ार, हज़ार के लाख, लाख के 2 लाख, कैसे हो जाए, बस आदमी इसकी फिक्र में रहता है। अल्लाह पाक की फलकद है कि बल तो सिरोन अल हयात दुनिया, लेकिन तुम लोग तज़किए पर तरजीह देते हो हयात दुनिया को, और तज़किए की तरफ तुम तवज्जो नहीं करते हो, इसलिए तुम्हारी दुनिया भी संवरती नहीं है और आखिरत भी बर्बाद हो रही है। बल तो सिरोन अल हयात दुनिया वल आखिरत खैरुन वाबका, तुम दुनिया की तरफ जा रहे हो हालांकि आखिरत दुनिया से बहुत बेहतर है, वो हमेशा हमेशा रहने वाली है। ये तो 4 दिन की चांदनी, फिर अंधेरी रात है, फिर अंधेरी रात है, जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। तुझे पहले बचपन ने बरसों खिलाया, जवानी ने फिर आके मजनू बनाया, बुढ़ापे ने फिर आके क्या क्या सताया, और अजल तेरा कर देगी बिल्कुल सफाया। हमारा नक्शा खींचा है शायर, मामूली शायर थोड़ा ही, ख्वाजा साहब है हज़रत थानी रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा, मौत की याद में एक बहुत लंबी नज़्म है, उसको पढ़ते रहना चाहिए। मौत का तसव्वुर जो रहता है आदमी को, तो गुनाह की तरफ नहीं चलता है। मौत का तसव्वुर रहता है ना, हाँ, इसलिए अल्लाह पाक ने इसको पर्दे में रखा है, मौत को और कयामत को, छोटी मौत को छोटी कयामत और बड़ी कयामत। ये छोटी कयामत हमारी एक एक की मौत, और बड़ी कयामत सबकी मौत एक साथ। इसका वक्त अल्लाह ने किसी को नहीं बतलाया, अगर वक्त बतला देते ना तो सारी दुनिया का निज़ाम ठप हो जाता, सब कोने में बैठ जाते। ये मस्ती जो सूझती है ना हमको अल्लाह के हुक्मों को तोड़ने वाली, वो मौत की याद नहीं है, और मौत का वक्त अल्लाह ने बतलाया नहीं है। और अल्लाह की तो मसलहत है कि दुनिया को कयामत तक ले जाना है। अब अगर किसी को मालूम हो जाए कि मेरी मौत जो है 10 साल के बाद आने वाला, 10 साल भी अगर मिल जाए, कह दे कि 10 साल के बाद फलां तारीख को फलां दिन को तुम्हारी मौत है, देखो 10 साल में भी इसके होश उड़ जाएंगे, होश उड़ जाएंगे मेरे भाइयों। तो अल्लाह का बड़ा फ़ज़ल है, ये गफलत भी अल्लाह की नेमत है, थोड़ी जो दी है ना इससे दुनिया का कारोबार चल रहा है, वरना सारी दुकानें बंद, सारी बाज़ार बंद, सारी गाड़ियाँ बंद, कोई कुछ नहीं, कहाँ कब क्या होगा, कहाँ बस चाय भी नहीं मिलेगी, रोटी भी नहीं मिलेगी, खाना भी नहीं मिलेगा, हाँ कसाई भी अपने घर पर ख़त्म कि भाई मेरी तो मौत की तैयारी करना है। एक बादशाह था, किस्सा सुनो, इबरत का किस्सा है, मौलाना मसूदुल्लाह खान साहब रहमतुल्लाह अलैह ने एक किस्सा सुनाया था कि देखो मौत कैसी चीज़ है। एक बादशाह था, वो बुज़ुर्गों से मोहब्बत करता था, तो एक दिन एक जंगल में कोई अल्लाह वाले रहते थे, उसने सोचा कि चलो हम मुलाकात के लिए जाते हैं, तो अपने लाओ लश्कर के साथ मुलाकात के लिए वो चला गया। तो वो बिल्कुल जंगल के अंदर एक छोटी सी कोठरी में, झोंपड़ी में रहते थे, तो शैतान तो हर एक के साथ लगा है ना, वो बादशाह के दिल में बदजनी पैदा कर दी, कि ये लोग ऐसे जंगलों में रहकर पता नहीं क्या क्या गुनाह करते होंगे, और लोगों की निगाहों से छुप कर क्या क्या करते होंगे, वैसा होता भी है हिंदुओं के मंदिरों में और इनके बावों में, सब किससे रोज़ाना पेश आते नहीं आते हैं, तो उसको भी बदजनी पैदा हुई। तो अल्लाह वाले थे, उनको इंकशाफ हुआ कि बादशाह आ तो रहा है अकीदत से मिलने के लिए, लेकिन इसको कुछ बदजनी है कि ये लोग क्या करते होंगे। तो बादशाह जब मुलाकात करके जाने लगा, तो बादशाह को उन्होंने कुछ गोलियाँ दी, कहा इसको तुम खा लेना, रोज़ाना एक एक गोली खा लेना। बादशाह ले गया गोलियाँ, आज खाए कल खाए, तो ये गोली इतनी पावरफुल थी कि इसकी शहवत में बहुत हैजान पैदा हो, तो इसकी बदजनी और पक्की हो गई, इसकी बदजनी और पुख्ता हो गई कि वाकईतन देखो ये क्या क्या करते हैं, और बदजनी पुख्ता हो गई। फिर गया मिलने के लिए, कितने दिन हो जाए फिर आ जाना, तो
वो अल्लाह वाले जो थे उन्होंने कहा कि भाई वो गोली दी थी खाई थी, कहाँ खाई थी, कि देखो अब अल्लाह की तरफ से मुझ पर ये इल्हाम हुआ है कि बादशाह के 40 दिन बाकी हैं, मौत के 40 दिन बाकी हैं। अब वो तो अकीदत रखता था अल्लाह वालों से, तो उसने ये सर पर ले लिया कि अब मेरी उम्र के 40 दिन बाकी रह गए, और उसके साथ उसको फिर 40 गोलियां दे दी जो पहले दी थी। अब बादशाह के तो होश उड़ गए कि 40 दिन होंगे नहीं कि सारा यहाँ दुनिया से रुखसत होना है, तो अब जो है वो घर गया, अपने बच्चों को तलब किया, बुला लिया और कहा कि भाई देखो अभी हुकूमत तुम संभालो, ये ओहदा तुम ले लो, ये रियासत तुम ले लो, फना तुम कर लो, और मेरी उम्र के तो 40 दिन बाकी रह गए हैं। घर में मुसल्ला बिछा दिया, तौबा इस्तिग़फ़ार में लग गया 40 दिन तक, और रोज़ाना गोली खा रहा है, लेकिन वो फिक्र मोर का ऐसा सवार है कि कहाँ की गोली और कहाँ की शहवत, सब खत्म, एकदम ढीला हो गया बादशाह, लूज हो गया। 40 दिन हो गए, मौत तो आई नहीं, तो इसको और गुस्सा आ गया कि कमबख्त झूठ बोलते हैं, क्योंकि इल्हाम हुआ है कि मौत आएगी, चलो इसकी खबर लेते हैं। तो बादशाह तो बहुत गुस्से के साथ गया अल्लाह वाले के पास और कहा कि कमबख्त तुम झूठ बोलते हो, मुझे इतना फिक्र में डाल दिया, फला किया, ये किया, वो किया। बादशाह सलामत, इत्मीनान रखो, आपको एक बात समझाना चाहता था। आप जो थोड़ा बदजन होकर आए थे और फिर मजीद बदजन हो गए थे, और फिर मैंने जब कहा कि इल्हाम हुआ है कि 40 दिन की उम्र तुम्हारी बाकी है, तो 40 दिन की फुर्सत तुम्हें थी, जब भी तुम्हारा हाल ये था कि पूरी हुकूमत छोड़कर और सारे जज्बात ठंडे हो गए थे, तो एक फ़कीर जो है उसको तो एक दिन की भी मोहलत नहीं है, एक दिन की मोहलत नहीं है, यानी मौत का इतना तस्वुर गालिब है कि अब आई तब आई, अब आई तब आई, कुछ नहीं कह सकता हूँ। तो फिर ऐसे आदमी के बाबे में तो वजन हो रहे हो, अगर हम कुछ ऐसी कुव्वत की चीज़ नहीं खाएंगे तो हम तो ऐसे ही मर जाएंगे। ये बादशाह को सबक सिखाया। मेरे भाइयों, मौत अजीब गरीब चीज़ है, इसीलिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उद्कुरु हादिम लज्जातिल मौत, लज्जतों को ख़त्म करने वाली मौत को याद किया करो। ब्रेक है, ये गाड़ी होती है ना, ब्रेक होती है, हाँ, ब्रेक से क्या होता है, एक्सीडेंट नहीं होता, गड़े खड्डे आ जाते हैं तो ब्रेक लगा देता है आदमी, मुसाफिरों की हिफाजत हो जाती है, गाड़ी की हिफाजत हो जाती है, और ब्रेक ना हो तो, ब्रेक फेल गाड़ी हो तो क्या होता है, हाँ, उसको तो पुलिस पकड़ लेगी और ख़तरा ही ख़तरा रहता है, ड्राइवर जल्दी से हिम्मत नहीं करता ब्रेक फेल गाड़ी चलाने की। ऐसे मौत की याद मेरे भाइयों, ये हमारी ब्रेक है, हमारी ज़िंदगी की जो गाड़ी चल रही है ना, इसकी ब्रेक है, अगर ये है तो हमारी हिफाजत है, इसकी याद है, मौत सामने है तो आदमी सोचेगा, नमाज पढ़ो, गुनाहों से बचो, ये सब चलेगा, अल्लाह के सामने पेश होना है। ये ब्रेक, ये घड़े, घड़े जो है ना, खद्दे काहे के, गुनाहों के, हाँ, ब्रेक लगेगी, आपकी गाड़ी घड़े में नहीं जाएगी, आपकी गाड़ी दूसरी गाड़ी से एक्सीडेंट नहीं करेगी, जब मौत की याद होगी। लेकिन अगर मौत की याद नहीं है फिर क्या है, उसको पता भी नहीं चलेगा। जब आदमी गुनाहों का आदि हो जाता है नहीं भाई, आदत पड़ जाती है गुनाह की, तो फिर उसको उसमें मज़ा आने लगता है और उसकी कबाहत का एहसास भी नहीं होता है, एहसास ही ख़त्म हो जाता है, वो दिल स्याह हो जाता है, नुक्ता गुनाह का लगता है, फिर लगता है, फिर लगता है, फिर लगता है, तो दिल में हक बात कबूल करने की सलाहियत ख़त्म हो जाती है, और अब चाहे फिर कोई कुछ कहता रहे, जब तक तौबा इस्तिग़फ़ार से, तज़किया से अपने कल्ब को साफ नहीं करेगा, सच्ची पक्की तौबा नहीं करेगा, वहाँ तक वो नुक्ते धुलने वाले नहीं हैं। इसलिए अल्लाह पाक फरमाते हैं, कद अफलहा मन तज़क्का, कामयाब है वो आदमी जिसने दिल को साफ सुथरा कर दिया, साफ सुथरा कर दिया, तो फिर वो कामयाब है।
भाई सभी तो कामयाबी चाहते हैं ना, कि हमारी आखिरत भी अच्छी हो, दुनिया भी अच्छी हो, ये भी चैन सुकून से गुजरे। अरे भाई ज़रा सोचो, गुनाह में कोई सुकून है? गुनाह करने में कोई चैन रखा है? एक लड़का बाप का नाफरमान है और बाप का उस पर गुस्सा है, उसको घर में रहने में कोई मज़ा आएगा? कोई मज़ा नहीं आएगा, न खाने में मज़ा न कुछ मज़ा, इसलिए कि बाप तो नाराज़ है, वो तो गुस्से में है, वो तो चाहता ही नहीं, वो कहता है तो मेरा बेटा नहीं है। अब ऐसे बेटे की ज़िंदगी जैसे कड़वी हो जाती है मेरे भाइयों, ऐसे अल्लाह के उस बंदे की ज़िंदगी भी कड़वी है जो अल्लाह का नाफरमान है और जो अल्लाह की बात नहीं मानता। अल्लाह कहता है ये मेरा बंदा कैसा, तू मेरा बंदा नहीं। ऐसी ज़िंदगी में, गुनाहों वाली ज़िंदगी में सुकून चैन अल्लाह पाक ने रखा ही नहीं है। इसलिए मेरे भाइयों, अजीज़ दोस्तों, इसीलिए बाद हज़रात ने मौलाना रूमी रहमतुल्लाह लिखा है कि गुनाह करते तो मज़ा आता है, लेकिन गुनाह के बाद जो है एक तरह की बेलुत्फी पैदा हो जाती है। गुनाह करके देखो, अरे भाई नमाज छोड़ के देखो, जो नमाज के आदि हैं, जो छोड़ने के आदि हो गए वो तो हो गए, लेकिन जो नमाज पढ़ते हैं, ज़रा एक दिन नमाज छोड़ के देखो कैसी बदमजगी पैदा हो जाती है। बहुत ठंड क्या है आपकी, ठंडी है, रज़ाई ओढ़ कर सोए हुए हैं, अजान की आवाज़ आ रही है, कब फिर सो, तो सोने में थोड़ी लज्जत तो आएगी, लेकिन जहाँ नींद टूटेगी खड़े हो जाओगे, एक अजीब बेलुत्फी मालूम होगी, कोई मज़ा नहीं आएगा। वुज़ू करके नमाज़ पढ़ लोगे, जब भी वो कैफियत ख़त्म नहीं होगी। तो गुनाह में कोई लज्जत नहीं है मेरे भाइयों, वो रास्ता जो है वो बेलुत्फी क्यों होती है? गुनाह करते मज़ा आता है, जैसे शराबी को शराब पीते तो मज़ा आता है, लेकिन शराब पीने के बाद हाँ सारी दुनिया बेकार लगती है आदमी को। जानी जिना करता है, जिना में थोड़ा लुत्फ आ गया, लेकिन फिर जो ज़िंदगी हो जाती है मेरे भाइयों, वो एकदम बेलुत्फी ज़िंदगी के अंदर, कोई मज़ा नहीं ऐसी ज़िंदगी में। चोर चोरी करता है तो फिर पैसा तो आ गया, लेकिन फिर उस पैसे में कोई बरकत नहीं, वो पैसे कितने आफतें लेकर आएगा। तो जितने गुनाह हैं वो सब अल्लाह की नाराज़गी है उसमें, और जो अल्लाह की नाराज़गी है वो आफत मुसीबतों का घर है, आफत मुसीबत लेकर ही आएगा, उसकी दुनिया की ज़िंदगी भी बर्बाद हो जाएगी और आखिरत तो बर्बाद हो ही जाएगी। और गुनाह करते करते कहीं ऐसा ना हो कि ईमान भी चला जाए आदमी का। ईमान तक चला जाता है। कैसे चला जाता है ईमान? गुनाहों से। कब? गुनाह करते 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 उस गुनाह की कबाहत दिल से निकल जाती है। मसलन कोई शराब का आदि है, अब उससे आपने कहा कि अभी तो शराब पीता है, अगर उसने ऐसा कह दिया कि सभी तो पीते हैं, मैं अकेले थोड़े पीता हूँ, क्या मतलब? इसके दिल में शराब पीने का जो गुनाह है उसकी कोई कबाहत नहीं है। क्या अगर सब तो करते हैं, जानी जिना करता है, उससे कहो कि भाई ये तो बहुत बड़ा गुनाह है, इस पर तो अल्लाह का अजाब नाजिल हो जाता है, तुम क्या कर रहे हो? कहा कि मैं अकेले थोड़े करता हूँ, सभी तो करते हैं। ये गुनाह की कबाहत का दिल से निकल जाना हुआ, और जहाँ गुनाह की कबाहत दिल से निकल गई, ईमान गया आदमी का। गुनाह को हल्का समझने वाला, उसका ईमान दिल से निकल जाता है। ये 100% फैसला है, किसी का इसमें इख्तिलाफ़ नहीं, किसी का इख्तिलाफ़ नहीं। तो गुनाह तो बुरी चीज़ नहीं है, लेकिन गुनाह करते करते जब उस गुनाह की कबाहत दिल से निकल जाती, उसके आदि होने की वजह से, तो फिर ईमान का ख़तरा पैदा हो जाता है। इसलिए मेरे भाइयों, इस दिल को इन बुराइयों से साफ सुथरा करने की ज़रूरत है। कद अफलहा मन तज़क्का वज़कर इस्म रब्बिही फ़सल्ला, लेकिन बल तुसिरून अलहयात अद्दुनिया, तुम हयात दुनिया को तरजीह देती हो आखिरत पर, वल आखिरत खैरु अबका, और आखिरत जो है वही हमेशा रहने वाली और इससे बहुत बेहतर है। इन हादा लफी सुहफिल उला, सुहूफ़ी बरा, इसकी इस मज़मून की अहमियत अल्लाह पाक बयान करते हैं कि सिर्फ कुरान में नहीं है, बल्कि अगली सारी किताबों में भी ये मज़मून अल्लाह पाक ने बयान किया है, और सारे नबियों ने तज़कियतुन नफ्स की अपनी उम्मतों को दावत दी है।
हदीस पाक में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तो फरमा रहे हैं कि सुन लो, कान खोल के सुन लो, अला, अला के माने कान खोल के सुन लो। हम भी किसी को आवाज़ दे अला कहते हैं, नहीं कहते, तवज्जो दिलाने के लिए। यहाँ भी अला अरबी में आता है, कान खोल के सुन लो, बहुत अहम बात कह रहा हूँ। वो क्या है? इन फिल जसदी लमुज़गतुन, इस पूरी बॉडी में एक छोटा सा टुकड़ा है, जब वो ठीक हो जाता है तो सारी बॉडी ठीक हो जाती है, और जब वो फासिद हो जाता है तो सारी बॉडी फासिद हो जाती है। अला वहियल कल्ब, और वह है कल्ब। कल्ब अगर बिगड़ जाता है तो जिस्म भी तो फासिद हो जाता है ना, चक्कर आने लगते हैं, और जो है खाना अच्छा नहीं लगता, नींद नहीं आती है, जब तो होता है सब। तो ऐसे जब दिल बिगड़ जाता है बातिनी एतबार से, रूहानी एतबार से, तो फिर जो है ये आदमी की रूहानियत की मौत है। ये ठीक हो गया तो बदन से निकलने वाले आमाल ठीक ठीक रहेंगे। दिल अगर ठीक है तो गुनाह नहीं होगा, नमाज़ पढ़ेगा, रोज़ा रखेगा, हज करेगा, ज़कात देगा, जुआ नहीं खेलेगा, जिना नहीं करेगा, शराब नहीं पिएगा, और दूसरे सारे गुनाह नहीं करेगा। और अगर ये दिल साफ नहीं है तो फिर इससे निकलने वाले आमाल जो है वो भी ऐसे ही होंगे, सारे गुनाह वाले आमाल होंगे। इसी पर सारा मदार है, इसी पर मदार है। इसलिए मेरे भाइयों, मेरे अजीज़ दोस्तों, इस दिल को ठीक करने की बहुत ज़रूरत है, और इसके ठीक करने ही पर हमारी दुनिया भी आबाद होगी, आखिरत भी आबाद होगी। मैं कह रहा सारी कायनात के वास्ते पैगाम, सारी कायनात के वास्ते। ये जो जुल्म व ज़्यादती हो रही है मेरे भाइयों, ये दिल की खामी की वजह से तो हो रही है ना। दिल में अदावत भरी हुई है, किसी की बुग्ज़ बड़ा हुआ है, कीना है, हसद है इसको दूसरे से, तो जुल्म व ज़्यादती लोग कर रहे हैं। सारी हुकूमतें क्या कर रही है? बड़े बड़े लोग जो हैं, बड़ी बड़ी हुकूमतें हैं, छोटों पर जुल्म कर रही है, बम बरसा रही है। वो क्यों आखिर हो रहा है? जुल्म की वजह से तो हो रहा है ना। कुलूब में जुल्म भरा हुआ है, ज़्यादती भरी हुई है, हसद भरा हुआ है, बुग्ज है, तासुब है, कौमी तासुब है। अब कौमी तासुब है अंदर भरा हुआ है, ये सारी गंदगियाँ हैं। अगर ये लोग भी अगर इस गंदगी को साफ़ कर लें, अदल आएगा, इंसाफ आएगा, रियाया पर रहम व करम आएगा। ये सब अंदर की फसाद की वजह से होता है। ये ठीक हो गया तो पूरा मुल्क ठीक हो जाएगा, पूरी दुनिया ठीक हो जाएगी। इसलिए अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरे बुज़ुर्गों, मेरे अजीज़ों, हमें बहुत ज़रूरत है इस बात की। देखो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे तज़किया फरमाते थे। एक किस्सा सुना दो। एक सहाबी आए, वो आपके दस्ते मुबारक पर बैत होना चाहते थे, इस्लाम कबूल करना चाहते थे। वाय कहा कि हुजूर, ईमान कबूल करूँगा लेकिन एक शर्त। ऐसे भी आते थे, रास्ता साफ करना था, शरीयत बनती थी हमारे वास्ते, पैगाम इसमें है। का क्या शर्त है भाई? का शर्त यह है कि मैं जिना करूँगा, आदि था, जिना करूँगा तो ईमान लाता हूँ, वरदान नहीं। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका दिल साफ कर रहे हैं, तज़किया हो रहा है। कहा कि भाई मैं कुछ सवाल करता हूँ, उसका तू पहले मुझको जवाब दे। कोई बात है, तू जिना करना, लेकिन तू जिना करेगा वो किसी की बहन होगी? कहाँ, हाँ किसी की बहन होगी। तो कहा तुम्हारी बहन से कोई जिना करे तो आखिर उसको ख़त्म कर दूंगा मैं, बर्दाश्त नहीं कर सकता। अच्छा तो फिर कोई कैसे बर्दाश्त करेगा? जिससे जिना करोगे किसी की बहू होगी? कहाँ, हाँ किसी की बीवी होगी। सब रिश्ते गिनवाए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक के बाद सब, और सब पर वो क्या कहता रहा कि नहीं मैं तो बर्दाश्त नहीं कर सकता। हुजूर सब जगह कहते, फिर वो कैसे बर्दाश्त करेगा? जब सारी बात हो गई, अल्लाह के नबी की ज़ुबान थी वहाँ, तो डायरेक्ट कॉन्टेक्ट एकदम से सफाई हो रही थी। उसने कहा कि हुजूर बात समझ में आ गई, अब मैं बिल्कुल जिना नहीं करूँगा, मैं ईमान लाता हूँ। ये हमारे माशरे में जो फसाद मौलाना फैल रहा है कारी साहब, ये काहे का फसाद है? फसाद इसी का है। एक तो दिल शहवत से पाक नहीं है। हमने अपनी औलादों की जो फिक्र करना चाहिए मेरे भाइयों, वो फिक्र हमने अपने औलादों की नहीं की है। हमने घर से इनकी सही तरबियत इस्लामी की नहीं है।
और हमने इसको जानवरों की तरह ऐसे छोड़ दिया है। कहाँ जाता है, कब जाता है, कब आता है, किसके साथ जाता है और कहाँ कहाँ घूमता है, हमें कोई फिक्र नहीं मेरे भाइयों। अगर ऐसा होगा तो फिर ये हैवानियत आएगी, नहीं तो और क्या आएगा, ये जानवर बन जाएंगे, नहीं बनेंगे तो और क्या बनेंगे। थोड़ा हमें फिक्र करना चाहिए ना। बाप चाहे कितना नेक हो और कितना वो अल्लामा बहुत बड़ा आलिम हो, बहुत बड़ा मुहद्दिस हो और बहुत बड़ा जमात का दाई हो मेरे भाइयों, लेकिन अगर घर की तालीम नहीं है और अपने बच्चों का फिक्र नहीं है तो फिर क्या होगा। यही होगा जो हो रहा है, यही होगा। इसके जिम्मेदार कौन है? जिम्मेदार माँ बाप। बेटी पर इतना एतमाद कर लिया कि जाओ कॉलेज जाओ, पढ़ो लिखो, मोबाइल ला कर दे दिया, सब कर दिया, सारी सहूलतें। अब बेटी कहाँ जा रही है, किसके साथ जा रही है, किससे कॉन्टेक्ट कर रही है? हाँ बेटी का रूम अलग कर दिया, उसका किताबें अलग कर दी। हाँ बहुत फख्र कर रहे हैं कि हमने तो बेटी का रूम अलग कर दिया, बेटे का रूम अलग कर दिया, फला अलग कर। अरे अल्लाह के बंदे, तू सोच तो सही, तू इतना एतमाद कब से करने लगा अपने औलाद पर? ये माहौल तो देखो, मोबाइल का माहौल, फहाशी का माहौल, अय्यारी का माहौल। मेरे अजीज दोस्तों, ऐसे माहौल में हम अपने बच्चों की अगर दीनी तरबियत नहीं करेंगे तो फिर वो खून के आंसू हमें खुद रोने पड़ेंगे, खून के आंसू हमें खुद रोने पड़ेंगे मेरे भाई। और अगर कैसा ही आदमी है, वो आलिम नहीं है, वो जमात का दाई भी नहीं, कुछ नहीं, लेकिन वो सादा आदमी है, सादा कारोबार करता है और अपने औलाद की दीनी तरबियत करता है, वो फिक्र रखता है, तो उसकी औलाद कामयाब होगी, आइंदा उसकी बुढ़ापे का सहारा बनेगी, बुढ़ापे का सहारा बनेगी मेरे भाइयों। छोटी मोटी कमाई हलाल रोज़ी से अपने पेट को भरो। अगर हराम की रोज़ी पेट में गई मेरे भाई, तो कोई इबादत भी कबूल नहीं होगी। एक कतरा हराम खून का जब तक बदन में रहेगा, तब तक कोई इबादत कबूल नहीं होगी। आप बतलाओ, पढ़ते रहो नमाज और देते रहो ज़कात और जाते रहो हज को, कुछ करते रहो, लेकिन हलाल हराम की तमीज़ नहीं है ना। और ये हराम का लुकमा ही जब पेट में जाता है, फिर गुनाहों की तरफ आदमी की तबीयत चलती है। हाँ, माल दौलत की इतनी मोहब्बत नहीं चाहिए, दीन की मोहब्बत चाहिए। अल्लाह अल्लाह के रसूल की मोहब्बत पैदा करो, अल्लाह का जिक्र करो, फिक्र करो, मौत की याद करो, कब्रिस्तान जाया करो, मुर्दों को इसाले सवाब करते रहा करो, कब्रिस्तान में जाकर थोड़ी देर बैठा करो और सोचा करो कि सब वही लोग थे जो हमारे साथ चलते फिरते थे, आज वो एक लफ्ज़ कहने के मोहताज हो गए। अल्लाह ने मौका दिया है, ज़िंदगी की कद्र करो मेरे भाइयों। ज़िंदगी बड़ी कीमती दौलत है। नींद से उठते हो, क्या दुआ पढ़ते हो? अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना। ये अल्हम्दुलिल्लाह कब कहते हैं? कोई नेमत के बाद कहते हैं ना। तो ये नेमत बिली गोया, आप मर जाते, आंखें बंद की बंद रह जाती, कौन कौन अल्लाह को कौन कहने वाला था। अल्लाह ने एहसान किया, ये तुम्हारी रात इत्मीनान की गुजरी और तुमको नई ज़िंदगी अता की। ये अल्लाह की नेमत है, इसकी कदर समझो। ये कोई मेरी आपकी दौलत थोड़ा ही है, ऐसे लुटा देने की दौलत थोड़ा ही है कि तुम गला घोंट के मर जाओ और क्या कर लो, क्या हमने खुद को शिकर ली। अल्लाह के बंदे, तो अल्लाह की नेमत है, अल्लाह की दी हुई दौलत है ये तो। हाँ, अल्लाह के यहाँ जवाब देना पड़ेगा। कितना ज़बरदस्त गुनाह है तुम्हें मालूम है? कैसा गुनाह है? बास तो कहते हैं ताद में हयात, यानी कयामत में जहन्नम में दायमी अबदी इसी गुनाह को करता रहेगा, इसी गुनाह को करता रहेगा, यही करता रहेगा। अगर पेट में कोई खंजर मार के मर गया है छुड़ा भोंक के, तो ऐसा ही करता है। गला घोंट के मर गया है तो कयामत में जहन्नम में इसका अजाब यही है, इसी तरह रहेगा, इसी तरह होता रहेगा, बरज़ख में भी इसी तरह होता रहेगा। मेरे भाइयों, कोई मामूली चीज़ थोड़ा ही है, अल्लाह की बहुत बड़ी दौलत दी हुई हमें है, इसकी तो कदर करना चाहिए। अल्लाह पर लुटा दो, अल्लाह के दीन पर लुटा दो, इस दौलत को अल्लाह के दीन पर लुटा दो। इसके तो बड़े फ़ज़ाइल हैं, शहादत के बड़े फ़ज़ाइल हैं। जाओ इस्लाम की तरफ से दिफा करो, कोई कम दुश्मनों का जुल्म हो रहा है। अगर तुम इतना ही शौक़ है शहादत का और इतना ही ज़िंदगी बहुत नहीं चाहिए, तुम कंटाल गए हो ज़िंदगी से, तो इसको ऐसे रास्ते में खर्च करो, ऐसे रास्ते में सर्फ करो जहाँ तुमको शहादत का मर्तबा मिल जाए। वहाँ चले जाओ मेरे भाई, वहाँ चले जाओ। ज़िंदगी को ख़त्म ही करना है ना,
और इस ज़िंदगी में रहकर तुम उकता गए हो, तो जाओ इस रास्ते पर चले जाओ जहाँ तुमको शहादत का मर्तबा मिल जाए। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छा। हाँ, सारी दुनिया तुम्हारी शहादत के गीत गीत गाएगी, गुन गाएगी, दुनिया तुम्हारे जनाजे में शिरकत करेगी कि फलां शहीद हो गया, फलां इस मारके में चला गया था, मर गया। तो जाओ ऐसे ऐसे जौहर दिखाओ, अपनी बहादुरी के जौहर वहाँ दिखाओ। यहाँ क्या दिखाते हो? शहवत परस्ती में, शहवत परस्ती में। नाऊज़ बिल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह। मेरे भाइयों, अल्लाह का बहुत बड़ा अज़ाब है, ज़बरदस्त अज़ाब है, ज़बरदस्त अज़ाब है। अल्लाह हिफाजत करे और हमारे सारे बच्चों को अल्लाह नेक तौफीक दे। हाँ, इनकी तरबियत करो भाई, तरबियत करो। ये उलमा आपकी कोशिश करते हैं, उलमा को दावत दे देकर बयानत कराते हैं, इसकी खूब कद्र कीमत करो, बातें सुनो दिल से, लो इसको अपने सर पर, लो इसको। ये नहीं कि एक एक कान से सुना दूसरे कान से निकाल दिया, नहीं। हाँ, अपनी कमाई को हलाल करो, भाई बहनों के हुकूक दे दो, मीरास तकसीम करो। इसलिए कि हम समझने के चोरी वही है और बैंक का सूद वही हराम है। अरे, दस मीरास तकसीम न करके दूसरे भाई बहनों का हक अपने पेट में जा रहा है, वो भी तो हराम है, वो भी तो हराम है, और उसको हम हराम समझते नहीं। बड़ा भाई जो है सब पर कब्ज़ा करके बैठ जाता है और बहनों का हक नहीं देता कि तुम्हारी शादियाँ करा दी, बिल्कुल नहीं चलेगा। अल्लाह के यहाँ ऐसी पकड़ होगी और ऐसी गिरफ्त होगी कि उस वक्त जो है छट्ठी का दूध याद आ जाएगा कि या अल्लाह क्या करके हम आए। वो तो हवाल कब्र के खुलते नहीं है ना, कब्र का खुलता हवाल हाल नहीं है, इसलिए पता नहीं चलता कि कौन किस तरह अजाब में है और कौन किस गुनाह में मुब्तला है, किस कौन क्या करता है, पता नहीं चलता है। मेरे भाइयों, अगर अल्लाह पाक खोल देना तो लोग मुर्दों को दफन करना छोड़ देंगे। यह हदीस का मजमून है। अगर क्या कब्र के हवाले ही सिर्फ अल्लाह पाक खोल दे तो हम लोग कब्रों में मुर्दों को दफन करना भूल जाएंगे। इतनी सख्त आँख बंद होते ही सब खुल जाएगा। मेरे भाइयों, अल्लाह के वास्ते अल्लाह को राज़ी करने की कोशिश करो, अल्लाह के दीन पर आ जाओ, अल्लाह की बात मानकर चलो, तुम्हारी दुनिया भी आबाद है, आखिरत भी आबाद है। भाई, अपनी शहवत पूरी करने का रास्ता अल्लाह ने बतलाया है, नहीं बतलाया है? बतलाया है, बतलाया है। हमारे यहाँ रहबानियत नहीं है, नहीं हमारे यहाँ है कि राहिब बन के रहो, जंगल में चले जाओ, ये रास्ता नहीं है। हम तो मर्ज़ी की शादी करो, खूब खाओ पियो, खूब खिलाओ पिलाओ, खूब अच्छा पहनो, खूब अच्छी चीज़ें इस्तेमाल करो। अल्लाह ने जो नेमत दी है, दौलत दी है, उसका बहुत अच्छा इस्तेमाल करो। लेकिन भाई, अल्लाह की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया, खबरदार खबरदार, फिर खैर नहीं है, यहाँ भी खैर नहीं है और आखिरत में भी खैर नहीं है। अल्लाह कही सुनी बातों पर मुझे आपको अमल करने की तौफीक दे। हमारे नौजवानों को अल्लाह पाक इस्लाह, इनके दिल को सुधार दे अल्लाह पाक, दिल इनका आईना बना दे। अल्लाह अल्लाह की मोहब्बत से, अल्लाह के रसूल की मोहब्बत से बिल्कुल इनके कुलूब को भर दे अल्लाह पाक, और इसमें सरशार हो जाएं, मस्त हो जाएं, बग़ैर अल्लाह की इताअत के चैन ना आने पाए। हम दुआ करते हैं अल्लाह पाक बरकत दे और सब भाइयों को अल्लाह इसकी तौफीक अता फरमाए, अपनी औलादों की फ़िक्र करने की, उनकी दीनी तरबियत करने की अल्लाह पाक हमको तौफीक अता फरमाए, और जो कुछ हमने अल्लाह ने दिया है अल्लाह के रास्ते में खर्च करें। खूब खाओ, खूब पियो, खूब दौलत कमाओ, कोई मना नहीं करता है। हाँ साहब, देर के देर दौलत जमा कर लो, सोना चांदी के देर लगा दो, कोई मना नहीं करता, लेकिन अल्लाह की मर्ज़ी के मुवाफिक जमा करो और अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक उसको खर्च करो। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु अला नबी अल करीम वाला आलिहि वसल्लम।